तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अरुण कुमार आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे ऐसा एप्लीकेशन जिसमें से आप अपने फ़ोन का वॉल्यूम 2 गुना स्पीड बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों, बने रहें स्टेप बाय स्टेप वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग यहाँ पर एप्लीकेशन देख रहे हैं, अब एप्लीकेशन को हम ओपन करेंगे और दोस्तों वीडियो के एंड तक स्टेप बाय बने रहें। तो अगर आप वीडियो के बाय स्टेप नहीं बने रहेंगे तो आपको वीडियो समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, क्योंकि मैं इससे अच्छी वीडियो अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। तो एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। अब दोस्तों, यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कैसे कॉपी क्या करना है। तो दोस्तों, यहाँ पर आपका ये वैल्यू 0 पर हो। तो दोस्तों, अब इसको बूस्ट तो घुमा पूरा जाएगा। तो दोस्तों, 100% बूस्ट हो चुका है। अब यहाँ से डिवाइस वॉल्यूम को हम भी फुल कर देंगे। अब दोस्तों, वॉल्यूम स्पीड होने के बाद यहाँ पर टर्न ऑन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पर कट का निशान पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों, सेटिंग की बात करें तो सेटिंग में भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ से भी सेटिंग में एक यहाँ पर शो वॉल्यूम कंट्रोल को ऑन है, चेक मार्क लगा देना है। अब दोस्तों, कॉम्पेटिबिलिटी मोड पर इसको भी ओपन कर देना है। अब दोस्तों, ओपन होने के बाद बैक करेंगे। अब दोस्तों, आपका यह स्पीकर बूस्ट हो चुका है। अब यहाँ से आपकी स्पीकर की स्पीड 2 गुना बढ़ जाएगी। अब दोस्तों, आप लोग इसको ऑन करने के बाद ट्राई ज़रूर करें और दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएं कि यह एप्लीकेशन आपके फ़ोन पर काम कर रहा है या नहीं। और दोस्तों, मैं इस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो थैंक यू, बाय बाय, टाटा।